ये जो काढ़ा है मैंने भी अपने बचपन में इसे खूब पिया। जब भी हमें खांसी या जुकाम होती थी तो दादी हमें ये बनाकर दे देती। दादी पहले अनार के छिलकों को सुखा के रखती थी, बट यहाँ पर मैं फ्रेश अनार के छिलके का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। थोड़े से पानी के अंदर मैंने यहाँ पर गुड़ और अनार के छिलके डाले हैं और इसको हम ढक्कन लगाकर बॉईल करेंगे। ये काढ़ा थोड़ा मीठा होता है तो इसकी वजह से इसे बच्चे भी आराम से पी सकते हैं। इसको हम यहाँ पर 10 से 12 मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढक्कन लगाकर पकाएंगे। बनने के बाद इसको हम थोड़ा ठंडा होने रखेंगे। जब ये हल्का गर्म हो जाए तब इसको हम अपने बच्चे को 2 से 3 टेबल स्पून आराम से इसको पिला सकते हैं और आप इसे आराम से दिन में 2-3 बार पिला सकते हैं।